अरे साला, कार का बोनेट क्यों नहीं बंद हो रहा है? एक बार और दम लगा के देखता हूँ, एक बार और। अरे मुरी मैया, ये कौन है बे? मॉडिफाई कार में बैठने का जो मज़ा है ना, वो तो नया कार में भी बैठने का मज़ा नहीं है। ओ तेरी की, ये क्या है? ओ तेरी की, ये तो 2000 का नोट है। उठा लेता हूँ सबको जल्दी जल्दी। कितना है? 1 2 3 4 5 6 है ये। चलो बैठ जाता हूँ कार में। आज तो मज़ा आ गया। चलो कार का लेबर का पैसा तो निकल गया। जल्दी जल्दी धकेलो तुम लोगों, जल्दी उस्ताद के पास जाना है। आइए उस्ताद, आपकी करोड़ों की कार का तो दुनिया दीवाना है। चलो उस्ताद तो बैठ गया, चलो मैं भी जल्दी से बैठ जाता हूँ और कार को लेकर चलता हूँ ऑफिस। अरे साला, ये तो कार को मॉडिफाई किया तो क्या शीशा का भी मॉडिफाई कर दिया है ये लोगों ने। दोस्तों नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो।